दोस्तों, क्या आपको पता है कि नासा ने फाइनली ब्लैक होल के साउंड को कैप्चर कर लिया है, जिसे सुनने के बाद कुछ लोगों का कहना है कि ये एक बहुत ही डरावनी आवाज़ है। वहीं कुछ और लोगों का कहना है कि इसमें से ओम की आवाज़ आती है। तो यार, इसे सुनने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना।